और भी फिर भी प्रयोग करना है तो आपको काली मिर्च शहद के साथ प्रयोग करा देंगे, उससे भी ठीक हो जाएगा। अदरक का रस, ये काली मिर्च कैसे प्रयोग करनी है, कितनी मात्रा में प्रयोग करनी है? बच्चे के लिए एक काली मिर्च और उसमें शहद इतना जितने वो अच्छी प्रकार से मेल्ट हो जाए, अच्छी प्रकार से मर्दन करना, उसको अच्छी प्रकार से पीसना है। मतलब पहले हम काली मिर्च को पीस लें, फिर उसको उसमें और उसको शहद में मिलाना है। शहद की मात्रा कितनी है, वो अच्छी प्रकार से मेल्ट हो जाए। अगर एक काली मिर्च है तो 2-3 काली मिर्च के बराबर शहद, अर्थात आधे चम्मच भी अगर हम उतना शहद लेंगे तो उसके लिए अच्छा है। उसको अगर आप सुबह शाम दोपहर तीनों समय देते हैं तो आपको 2 से 3 दिन वो देने की जरूरत पड़ती है। और भी अगर हम प्रयोग करते हैं तो ये अदरक का रस हर घर में रहती है, वो अदरक का रस निकाल करके चम्मच पे उसको अगर हम शहद के साथ देते हैं, बराबर मात्रा का शहद उसमें, जी। तो वो देते हैं अच्छी प्रकार से मिला के, तो उससे भी ठीक हो जाता है।